बायर्स बाइट यूट्यूब चैनल के अंदर आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो के अंदर हम लोग बात करने वाले हैं कॉस्मिक बाइट के तरफ से आने वाला CBGK20 STYXT के मेमोरेबल गेमिंग कीबोर्ड, जो कि यहाँ पे रेनबो LED के साथ आ जाता है और ब्लैक कलर का एक पूरा कीबोर्ड है। लाइट्स ऑन करोगे तो RGB ऐसा कुछ आपको देखने को मिलेगा और सिर्फ एक ही कलर है, बता देना चाहता हूँ। आप ये मत सोचिए कि आपको अलग अलग कलर्स मिल जाएगा स्विच के लिए, लेकिन यहाँ पे एक ही कलर है रेनबो कलर और ब्लैक कलर का पूरा एक कीबोर्ड आ जाता है। और यहाँ पे हम लोग देख सकते हैं रेनबो LED और यहाँ पे आपको वायरिंग मिल जाएगा। और यहाँ पे हम लोग देख सकते हैं कीबोर्ड कुछ इस तरह से देखने को मिलेगा। मल्टीमीडिया हॉट कीज़ आपको मिल जाएगा जैसे कि F1 F2 और ये स्पेशल कीज़ आपको डेडिकेटेडली आपको मिल जाएगा अगर आप गेमिंग करते हो तो। यहाँ पे हम लोग देख सकते हैं एंटी घोशिंग कीज़ भी आपको मिल जाता है। फिर यहाँ पे हम लोग देख सकते हैं ये बटन PVC केबल और यहाँ पे हम लोग देख सकते हैं USB इनपुट आपको मिलता है, यानी कि ये PVC केबल जाएगा बाहर और इनपुट के लिए आपको यहाँ पे USB मिलेगा, तो उससे आप आके यहाँ पे कंप्यूटर में डाल सकते हो। और यहाँ पे हम लोग देख सकते हैं कुछ इस तरह से आपको डिज़ाइन मिल जाएगा। तो ये देखिए ऐसा कुछ आपको डिज़ाइन मिल जाएगा ओवरऑल। यहाँ पे अगर प्राइस की बात करें तो प्राइस आप देख सकते हो 649 यानी कि 650 रुपये में आपको ये कीबोर्ड मिल जाएगा गेमिंग का। यहाँ पे इसका एक कीमत करीबन 895 रुपीज़ है और यहाँ पे हम लोग देख सकते हैं करीबन 24% का डिस्काउंट दे रहा है अमेज़ॉन। यहाँ पे हम लोग देख सकते हैं करीबन 4 रेटिंग दिया है 5 आउट ऑफ। करीबन 400 लोगों ने अभी तक परचेस कर लिया है इसको। आप इस्तेमाल कर सकते हो इस कीबोर्ड को लैपटॉप PC के अंदर और कनेक्टिविटी आप देख सकते हो USB ये आपको मिलता है। गेमिंग के लिए मोस्टली रिकमेंडेड है और कॉस्मिक बाइट के तरफ से ये आ जाता है। तो आप देख सकते हो अगर आपका बजट कम है अंडर 1000 रुपीज़ है तो आप इसको परचेस कर सकते हो 649 रुपीज़ में, जो कि काफ़ी सस्ता है और यहाँ पे टिकाऊ भी है। देखिए कलर्स भी आपको मिल जाता है। बाद में आप चाहो तो यहाँ पे हैवी कीबोर्ड के पास शिफ्ट कर सकते हो, लेकिन अगर आप स्टार्टिंग में थोड़ा कम बजट है तो इसके साथ आप जा सकते हो। तो उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको परचेस करना है या फिर चेकआउट करना है इस प्रोडक्ट को, आप डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पे जाइए और आप आके देख सकते हो पूरा डिटेल्स। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो गाइस, थैंक यू।